चल एक बीज बोते हैं इस खूबसूरत जहां में, कुछ खट्टी तो कुछ मीठी यादें जोड़ते हैं। इस रूहानी जमीन पर चल एक बीज बोते हैं। सबसे पहले हम गुड़ाई करते हैं। ऐसा कर सारी शिकायतों को हम दूर फेंक देते हैं। फिर इस जमीन ए मोहब्बत पर हम अपना एक छोटा सा बीज बोते हैं। जब मौला की बरकत ए धूप इसे मिलेगी, जब हम दोनों खुद इस बीज का ध्यान रखेंगे, जब हम जल ए वफाई इस पर छिड़केंगे, तब ये बीज एक पौधा बन जाएगा। हमें इस पौधे को गलत फहमियों की आंधियों से बचाना है। जो कोई भी तोड़ना चाहे इस पौधे को, हमें उसे दूर भगाना है। जो कीड़े आदि कमजोर करना चाहे इस पौधे को, हमें उन्हें मार गिराना है। और यारा, हमें इस पौधे को पेड़ बनाना है। हमें इसे एक ऐसा पेड़ बनाना है जो फैले और फैलता ही जाए, किसी के रोकने पर भी ये रुक ना पाए। जो काटने आए इस पेड़ को, वो कोशिश करता करता थक जाए, मगर इसकी एक टहनी भी ना तोड़ पाए। हमें इसे एक ऐसा पेड़ बनाना है जिसकी जड़ें इतनी मजबूत हों कि समाज की बेतुकी बातों का, कुछ मुश्किल हालातों का, कुछ कड़वे जज्बातों का इस पर कुछ भी असर ना हो। तो चल यारा, ऐसा एक पेड़ बनाते हैं। चल आज एक बीज बोते हैं।